ये देखिए दोस्तों, मेरे पास एक हैंडफ़ोन आया है जिसमें कि शूटिंग की दिक्कत है। किसी भाई का नाम है कि मेरा फ़ोन चालू नहीं हो रहा है। चलिए हम चेक करते हैं कि शूटिंग किस जगह पे है। देखिए दोस्तों, इसका शूटिंग हट गया है। चलिए दिखाते हैं आपको कहाँ इसका शूटिंग था। ये देखिए दोस्तों, ये यहाँ पे एक शूटिंग था, आपको दिख रहा है, वही पर शूटिंग था। चलिए अब चेक करते हैं बोर्ड लगा के। ये देखिए कि नथिंग का फ़ोन था जिसमें कि शूटिंग था। फ़ोन चालू हो गया है, आपके सामने देख रहे हैं। देखिए खुल रहा है फ़ोन, देख सकते हैं कि एक नथिंग का फ़ोन था वो सही हो गया है। ये देखिए दोस्तों, हो गया।